पब्लिक की भारी डिमांड पे। लो अपुन आ गए, अब कमजोरी को मारो गोली, इम्यूनिटी बढ़ाओ और बनाओ बॉडी फौलादी। स्वागत नहीं करोगे हमारा? अपुन है लहसुन, बैक्टीरिया का सबसे बड़ा दुश्मन। सुबह खाली पेट 2 कली चबा, तेरे शरीर में ऐसा सिक्योरिटी गार्ड बिठाऊंगा कि कोई वायरस अंदर आने की हिम्मत नहीं करेगा रे। अपुन है तुलसी, दादी का ब्रह्मास्त्र। रोज 4-5 पत्ते चबा सुबह खाली पेट, तेरी इम्यूनिटी की ऐसी दीवार खड़ी करूंगा कि चीन की दीवार भी शर्मा जाएगी रे। अपुन है अदरक, इन्फेक्शन को देख के अपुन का खून खौलता है। चाय में डाल या कच्चा चबा, तेरे शरीर की ऐसी सफाई करूंगा कि बीमारी वापस मुड़ के नहीं देखेगी रे। देखा, हम जेब पे हल्के हैं पर सेहत पे भारी हैं भिड़ू। ऐसी ही धांसू हेल्थ टिप्स के लिए अभी के अभी फॉलो और लाइक का बटन दबा दो।